another video. Alright, today's recipe is Spanish crickets. So easy to make, so let's start. First we need boneless chicken. और अगर आपके पास boneless नहीं है, no issues, आप दूसरा चिकन यूज़ कर सकते हो. और एंड पे सीन ये होगा कि आप लाइक उसको उसकी हड्डियों से उतार देना. हाँ, शायद ऐसे किया जा सकता है. एनीवेज, फर्स्ट इसके मैरिनेशन में इसमें डलेगा सॉल्ट टू टेस्ट. देन वी नीड ब्लैक पेपर. ऑलराइट, ब्लैक पेपर और पेपरिका. सो लेट्स ऐड सम पेपरिका. डन. लिटिल बिट मोर. अब ये डन है. मिक्स इट वेल. Mix. Yes, mix it well. Alright, डन. अब ये मिक्स हो गए. इसको अब मैं रख दूंगी फ्रिज में लाइक 30 मिनट्स के लिए. यप. So 30 minutes are done. Yep. Okay. Now I need the pan. Look. Okay. इसको मैं ग्रीस करूँगी ऑयल से. Yes. बहुत like थोड़ा सा little quantity के अंदर आपको चाहिए ऑयल पैन में. Yes. इसको हम रखेंगे स्टोव पे. और अब इसको मैं ऐड करूँगी पैन में. ऑलराइट, लुक. अब इसको पैन में ऐड करेंगे. और अब इसको मीडियम फ्लेम पे मैं डन करूँगी. ओके. Okay, now let's make white sauce. Fine. Look, I'm using this butter. अगर बटर नहीं है तो no issue, आप लोग उसकी जगह ऑयल यूज़ कर लें. और ये मेल्ट होता है. जैसे ये मेल्ट होता है इसके अंदर मैं ऑनियन डाल दूँगी. Look, now it's almost done. अब मैं इसमें ऑनियन ऐड करूँगी. ऑनियन वैसे तो वाइट होना चाहिए लेकिन मेरे पास भी नहीं था, तो फाइन हम ये भी यूज़ कर सकते हैं. Let them a little brown. Now I'm going to add some of like all-purpose or मैदा. अब मैं इसमें वो ऐड करूँगी. Now mix it well. फ्लेम को थोड़ा आपने लो कर देना, मीडियम से भी कम. फाइन. अब ये लाइक लिटिल ब्राउन हो गया है. इसको ज़्यादा नहीं करना वरना ये जल जाएगा. अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ. मेरे पास ये है मिल्क और मैं इस मिल्क में ऐड कर रही हूँ क्रीम, फ्रेश क्रीम व्हाटएवर. हाँ, कोई और होती है तो ले लो. ओके. अब मैं ये ऐड करूँगी इसमें. मिक्स इट वेल अगेन. और अब मैंने फ्लेम थोड़ी हाई कर दी. ओके. फुल फ्लेम पे इसको करना है. और ये हो रहा है, इसको ऐसे फुल फ्लेम पे रहने दें. और इसके अंदर मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा नमक. ज़्यादा नहीं, थोड़ा, क्योंकि ऑलरेडी चिकन के अंदर नमक
डालना हुआ है, तो वो सीन कुछ यूँ हो जाएगा कि बहुत ज़्यादा हो जाएगा चिकन में भी और इसमें भी, और वो बिल्कुल भी नहीं खाया जाएगा। और थोड़ा सा ब्लैक पेपर आप लोग ज़्यादा रख सकते हो क्योंकि वो चिकन में इतना ज़्यादा नहीं था। अब इसका वेट करेंगे कि अपनी थिक फॉर्म में आ जाए और फिर ये रेडी होगा। लोग माय सॉस इज डन। और अब मेरे पास जो सा ये चिकन है मैं इसको श्रेड कर लूँगी और उसके बाद उस सॉस में ऐड कर दूँगी। लोग लुक माय चिकन इज़ डन। अब मैं इसको साइड पे कर दूंगी और मुझे अब चाहिए मैदा, ब्रेड क्रम्स और एग। और मैंने 2 लिए हैं यहाँ पे। और नाउ आई एम गोइंग टू ऐड अ लिटिल बिट वाटर। ओके, whisk the egg with water to make egg wash. Mix it well. Alright. अब करना क्या है, look. थोड़ा सा चिकन लेना है, उसको पहले मैं डिप करूँगी मैदे में, फिर एग में और फिर ब्रेड क्रम्स में। सी ऑलराइट, तो अब बनाते हैं। और वन मोर थिंग वो ये कि जो मैंने वो सॉस के अंदर चिकन डाला था उसको मैंने रेस्ट दिया था। उसको मिक्स करने के बाद मैंने उसको फ्रिज में रखा था लाइक 20 to 30 मिनट्स के लिए, क्योंकि वो बहुत स्लाइमी था और वो उसके बिल्कुल भी ये जो सी शेप मैंने देनी थी, बेशक आप बॉल्स बना रहे हो व्हाटएवर आप कोई भी शेप दे रहे हो उसको, वो नहीं आनी थी। तो उसको मैंने थोड़े टाइम के लिए रेस्ट दिया था। अब वो इस फॉर्म में कि वो मेरे हाथ के साथ चिपकेगा नहीं और वो सही बन जाएगा। और उसके लिए मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है, इसको मैं अपने हाथ पे थोड़ा सा ग्रीस करूँगी और देन हम उसको उसको फॉर्म में लाना शुरू कर देंगे। ओके, लेट्स सी। Look, it's done. It looks so delicious. Wait, look, and this is called perfect yum. Yay, yay, finally.